अच्छा तो गाइस कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफियत से होंगे। अच्छा कल जो है ना मेरा फ़ोन गिरा था बहुत बुरे तरीके से। तो उसकी ना अंदर से एक अजीब सी वॉइस आ रही थी जिसकी वजह से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई। मैं सीधा एमआई के सेंटर पे चला गया तो उन्होंने मेरा मोबाइल वापस सबमिट कर दिया। तो ये मैंने किसी से फ़ोन लिया है वक्त थोड़ी देर के लिए, एक दो दिन के लिए। ये आईफोन 8 है जिसके ऊपर अभी मैं व्लॉग स्टार्ट किया हुआ है। तो ये वाली स्लिप उन्होंने मुझे दी है। उन्होंने कहा था आज रिसीविंग करना या हम आपको कॉल करेंगे। तो अभी तक उस कॉल का ही वेट कर रहा हूँ। तो उसके बाद फिर निकलते हैं अपना फ़ोन लेने, तब तक मैं रेडी हो जाता हूँ। तो देखते हैं कि उन्होंने मेरे फ़ोन के साथ अभी तक क्या किया है। अच्छा तो अभी हम रेडी हो गए हैं निकलने के लिए। तो अब हम निकल रहे हैं, देखते हैं क्या। उनकी मुझे एम आई वालों की तरफ से कॉल आई है कि आप आ जाएं, वो इशू नहीं है। वो कैमरे का बम भी इतना बड़ा है जिसकी वजह से वो नॉइस आएगी। तो मैं अभी वहीं पे जाने चले जाए। और वह मौसम भी बड़ा प्यारा बना हुआ है तो निकलते हैं। हमने लगा दिया तो चलते हैं फिर। चलते हैं अब एम आई के स्टोर, तो देखते हैं क्या सूरत हाल है। क्योंकि ये मार्केट से इतना से खुली नहीं है और हम जा रहे हैं। शायद लिफ्ट से जाना चाहिए। एम आई के स्टोर पे हम पहुंच चुके हैं। तो फाइनली फ़ोन हमारा वापस मिल गया। इसमें उन्होंने कहा कि कोई फॉल्ट नहीं है, वो कैमरे का बम्प इतना बड़ा है, ये आवाज़ उसके अंदर से आएगी। अच्छा तो गाइस अभी हम अपने फ़ोन के ऊपर लगवाएंगे बैक शीट, तो फिर निकलते हैं सिस्टर की तरफ पैरागन सिटी। और फिर वहाँ जा के फिर देखते हैं, वहाँ से सिस्टर को लेके आना घर। तो अभी चलते हैं, पहले शीट लगवाते हैं फिर वहाँ से निकलते हैं। चलें, फ़ोन हमने पकड़ लिया तो अभी हम निकलते हैं सीधा पैरागन के लिए। है कि गर्मी और लाहौर में और इसकी ट्रैफिक, इतना लंबा इशारा कौन बंद करता है पूरे 2 मिनट के लिए। बंदा बताएं कहाँ जाए। और लाहौर में इतनी गर्मी है कि पिछले साल के इसने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हुए हैं। यहाँ से अभी जा रहा हूँ मैं पैरागन, तो वहीं जाके फिर बात होती है। तो वहाँ पे जाके बताता हूँ बेसिकली मेरे फ़ोन में इशू क्या था और मुझे क्यों एमआई के स्टोर में जाना पड़ा था। तो पैरागन सिटी के अंदर एंटर हो रहे हैं, पहुँच गए हैं हम। ये यहाँ का एरिया है। अच्छा तो ये भी हम घर के अंदर इंटर हो गए थे। यहाँ पे कलियों का काम चल रहा है, बहुत गंद फैला हुआ है हर तरफ गंदगी। चले हम यहाँ से पकड़ते हैं और फिर निकलते हैं। अच्छा तो अभी हम जा रहे हैं वापस घर के लिए। तो घर पहुँच के मैं आपको बताता हूँ मेन इशू क्या था मेरे फ़ोन के ऊपर। और ये अभी मैं पैरागन के अंदर हूँ, तो यहाँ से अभी हम निकल रहे हैं घर के लिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। अच्छा तो फाइनली अभी हम लोग घर पहुंच चुके हैं। हेलमेट उतार के हम बस यहाँ पे रखेंगे और इसके बाद अभी मैं आपको दिखाता हूँ अपना फ़ोन के उसके अंदर बेसिकली इशू क्या था और वो कौन सा फ़ोन है। तो हमारे यहाँ तो एसी चल रहा है, फुल ठंडा हुआ है रूम। और हेलमेट की वजह से ना बाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। अच्छा तो गाइस ये वाला वो फ़ोन था। एक सेकंड मैं पहले अच्छे से बैठ जाऊँ तो अभी आपको दिखाते हैं। अच्छा ये वो फ़ोन है एमआई का 13T Pro। ये 12 GB रैम 512 GB में ये फ़ोन है। तो तकरीबन मैं इसको 5-6 माह से यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस है मेरा इसके साथ। और ये फ़ोन ना मेरे हाथ से जब गिरा ना तो तब मैंने वो नॉइस जो है ना कैमरे वाली साइड से, तब मैंने नोटिस की थी इस साइड से नॉइस आती है। तो मैं इसको एमआई उस दिन मैंने व्लॉग नहीं था किया क्योंकि उन्होंने कहा था कि रीसेट करना है, तो इस वजह से। तो मैं फिर इसको एमआई के स्टोर लेके गया क्योंकि अभी फ़ोन मेरा वारंटी में था तो इजीली ये सेट हो जाना था।
तो उन्होंने कहा है कि इसका जो कैमरा का है ना, वो जो एरिया वो बहुत बड़ा है, जिसकी वजह से ना इसके अंदर ये जो साउंड है ना ये ऐसे ही रहेगी, ये नहीं जाएगी। तो इसकी वजह से ये कोई फॉल्ट नहीं है, ये कंपनी की तरफ से ही उन्होंने ऐसा बनाया कि अगर हम शेक करेंगे तो वो आवाज़ आएगी। तो अगर कह रहा था अगर मैं इसको फिक्स करने की कोशिश करूँगा तो कैमरे डैमेज हो सकते हैं इसके। तो ये लगता है कि कंपनी को इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये एक बहुत एक्सपेंसिव डिवाइस है जो कि मुझे नहीं लगता कि इतनी पैसे आप खर्च करें और इस तरह के छोटे छोटे इश्यूज़ में होने चाहिए। बाकी ओवरऑल एक्सपीरियंस इस फ़ोन का बहुत अच्छा है, और जितनी भी व्लॉगिंग थी मैं इसी के ऊपर ही कर रहा हूँ, और नेक्स्ट भी हम इसी के ऊपर ही सारे व्लॉग्स हम अपने शूट करेंगे। चलें अब हम फिर मिलेंगे इसी तरह के किसी और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।